अस्सलामुअलैकुम। अनम होम रेमेडी में खुश आमदीद। आज बात कर लेते हैं एक बहुत ज़बरदस्त रेमेडी पर। सीने की जकड़न, बलगम, खांसी। आजकल के इस दौर में ये वबा जो फैलती चली जा रही है, अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह पाक सबकी हिफाजत फरमाए, इस वबा का ख़ात्मा करे और अल्लाह तबारक तआला सब मुसलमानों को सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अब आपको बताऊं, आपके लिए बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है। अगर आपके सीने में ऐसे है जैसे बलगम है, ना भी हो तब भी आपको महसूस हो जैसे बलगम है और उसको खांसी करके निकालने की कोशिश करते हो, तो इसका यह मतलब है कि आपकी जो सीने में बलगम बनती रहती है, जकड़न हो जाती है, जिससे खांसी बहुत ज़्यादा आती है, फेफड़ों का मसला बन जाता है। तो इसके लिए ये रेमेडी आपके साथ शेयर कर रहे हैं ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, घर में आप घरेलू नुस्खा बनाएं और इस मसले से छुटकारा पाएं। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए आधा छोटा चाय का चम्मच अदरक का पाउडर, सूंठ का पाउडर आप कह लो। सूखे हुए अदरक को सूंठ कहते हैं, पंसार स्टोर से मिल जाएगा। तो अदरक का आपने, सूंठ का आपने पाउडर लेना है, आधा छोटा चाय का चम्मच। दूसरी चीज़ जो आप इसमें मिलाओगे वो है शहद, हनी। कोशिश करें खालिस हनी ले लीजिए तो क्या ही बात है। एक चाय का चम्मच इसमें हनी, शहद मिला लीजिए। इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा ताकि शहद में ये जो सूंठ का पाउडर है, खुश्क अदरक का पाउडर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। मिक्स होकर ये ज़बरदस्त सा पेस्ट बन जाएगा। आप इस रेमेडी को ज़्यादा भी बनाकर रख सकते हो, थोड़ा भी रख सकते हो, लेकिन इसे फ्रिज में स्टोर नहीं करना, रूम टेम्परेचर पर ही आपने इसे रखना है। अब आपने इस नुस्खे को, इस रेमेडी को कैसे यूज़ करना है। अगर आपको सीने में बार बार बलगम का मसला है या बहुत ज़्यादा देर से आपको बलगम के साथ खांसी का सामना करना पड़ रहा है, चाहे आपको सर्दी ज़ुकाम होता है या नहीं होता, लेकिन बलगम आपके बनता रहता है और निकलता भी रहता है बलगम, तो आप इसको तैयार करके रख लीजिए। ये आपको बहुत फ़ायदा देगा। इतनी ही मिकदार में भी तैयार करके रख सकते हैं या ज़्यादा भी, लेकिन आपने करना क्या है, आधा छोटा चाय का चम्मच सुबह नाश्ते के 1 घंटा बाद खा लीजिएगा, या जब जब आपको मसला हो ये बलगम का, खांसी का, तब भी आप इसको ले सकते हैं। थोड़ा सा चाट लीजिएगा, इससे आपको बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। आपकी बलगम अच्छे से उखड़ कर निकल आएगी और आपके सीने की सफाई हो जाएगी। इसको जब आप चाटोगे तो आपने पानी नहीं पीना, बिल्कुल भी कोई लिक्विड चीज़ नहीं लेनी, ठीक है। कोई चीज़ खानी भी नहीं है। 1 घंटे तक आपने कुछ भी नहीं खाना पीना, ठीक है। और इसको इस्तेमाल कर लीजिएगा और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिएगा। इसका बहुत ज़्यादा भी इस्तेमाल ना कीजिएगा, जब जब ज़रूरत हो तब इस्तेमाल कीजिएगा। इसके अलावा अगर आपके बहुत ज़्यादा बलगम का मसला है तो त्रिफला पाउडर, वो भी बेहद फ़ायदेमंद होता है। सुबह आप आधा चाय का चम्मच नाश्ते के बाद ये पाउडर भी ले सकते हैं, इससे भी आपको फ़ायदा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आपके साथ ज़बरदस्त होम रेमेडीज शेयर करती रहूँगी, नए नए नुस्खे शेयर करती रहूँगी जो आपको इंशाल्लाह फ़ायदा देंगे, नुकसान नहीं देंगे। लेकिन किसी सीरियस हेल्थ इशू में आपने अपने डॉक्टर की एडवाइस से रेमेडीज़ यूज़ करनी है। अपना ख्याल रखिए, इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।